Hello students, this is JS Global Institute. Welcome to our free online classes. In today's lesson, I am going to teach you about writing task 2 for IELTS examination. But before that, if you have not subscribed our channel yet, please press subscribe button. And if you want to get updates from our channel, press bell icon too. So students, whenever we are going to start any of the task, be it task 1 or task 2 for your academic module or your GT IELTS examination, the first thing that is very important is to understand the question carefully, because understanding the question gives you the task response, and task response counts the most in your IELTS examination. Okay, so now let us have a look on the statement. The statement says that as well as making money, businesses also have social responsibilities. To what extent do you agree or disagree? So यहाँ पे ये जो है ये कहना चाह रहे हैं कि जो मनी होती है उसको बनाने के अलावा, उसको अर्न करने के अलावा, जो बिजनेसेस होते हैं उनकी कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती हैं. क्या आप इस बात से सहमत हो या नहीं हो? ओके, सो क्लियरली दिस इज़ अ अग्री डिसअग्री एसे, एंड इन दिस एसे वी हैव टू बी क्लियर दैट इन विच डायरेक्शन वी आर गोइंग टू मूव. फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू कम्प्लीटली अग्री और कम्प्लीटली डिसअग्री टू दिस एसे, देन ऑल ऑफ योर बॉडी पैराग्राफ्स विल गो अकॉर्डिंग टू योर अग्री और डिसअग्री व्यू. इफ़ यू पार्शली अग्री, देन वन पैराग्राफ विल बी ऑफ अग्री एंड अदर वुड बी ऑफ डिसअग्री. ओके, सो दैट कम्प्लीटली डिपेंड्स अपॉन योर ओपिनियन, दैट वॉट यू थिंक अबाउट द पर्टिकुलर नोशन और द पर्टिकुलर स्टेटमेंट. But here in this essay, I am going to be a bit partial. So the partiality also depends on the ratio. For example, you can depend on the thing that you want one point more or the second point more. For example, if you agree more and you disagree less, then your essay can go 70s to 30%, or it can go 50s to 50%. So according to that, body paragraphs would be divided. But here I am going to take this paragraph as 50-50 partial view. Okay, so now the first thing that I am going to start with is the introduction part. In introduction part, what we do, we usually rephrase the statement plus we add thesis to the introduction. What does the rephrasing means now? Okay, rephrasing is the thing that whatever is given in your statement, you are writing the same statement but in your own words. Okay, in a similar way, paraphrasing and rephrasing are the same things. Okay, so the basic thing here is that you are signifying the examiner that you know English and you can write anything that is given to you. Okay, so here we are going to start with the introduction basically. Okay, so as I have mentioned that in introduction there is rephrasing plus thesis statement. So first of all, I will read the statement, then I will explain this to you that where my thesis ends and where the rephrasing thing ends. Okay, so let us start. It is sometimes argued that businesses have many important responsibilities towards societal issues along with making money. So यहाँ पे basically क्या हो रहा है, जो आपकी statement थी कि money के साथ साथ businesses के लिए important होता है social responsibilities को समझना, उसी चीज़ को मैंने यहाँ पे rephrase करके लिखा कि इस चीज़ पे जो है आर्ग्यू किया जाता है. किस चीज़ के ऊपर? कि जो बिजनेसेस होते हैं उनकी बहुत सारी इम्पॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं सोसाइटी के इश्यूज़ की तरफ, मनी बनाने के साथ साथ. ओके, सो दिस इज़ द सेम थिंग दैट इज़ रिटन इन द स्टेटमेंट. ओके, सो टिल हियर इट वॉज रीफ्रेजिंग और पैराफ्रेजिंग. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द थीसिस. ओके, सो थीसिस में मैं क्या लिख रही हूँ? आई अग्री विद दिस नोशन टू सम एक्सटेंट. मैं इस स्टेटमेंट के साथ, इस नोशन के साथ कुछ हद तक सहमत हूँ दैट कॉरपोरेशन शुड बी वर्किंग
ऑन टैकलिंग सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, कि जो कॉरपोरेशंस हैं, बेसिकली ये जो कॉरपोरेशन वर्ड है ये बिजनेस के लिए ही यूज़ किया गया है. सो दिस इज़ बेसिकली अ सिनोनिम ऑफ बिजनेस यूज हियर, जिसको हम लेक्सिकल रिसोर्सेज भी बोलते हैं. आपने भी ऐसे ही करना होता है. जितने ज़्यादा आप लेक्सिकल रिसोर्सेज को यूज़ करोगे, जितने ज़्यादा आप सिनोनिम्स यूज़ करोगे, उतना ज़्यादा आपका जो एसे है वो अच्छा बनता जाएगा. ठीक है. सो यहाँ पे ये लिखा गया है कि जो कॉरपोरेशंस होती हैं उनको जो है काम करना चाहिए किस चीज़ के ऊपर, ऑन टैकलिंग सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स. ओके. सो उनको सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को जो है डील करना चाहिए. ठीक है. सोशियो इकोनॉमिक क्या हो गया? सोशियो मींस सोशल और इकोनॉमिक मींस समथिंग रिलेटेड टू मनी. ओके. सो उनको दोनों चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए, दोनों चीज़ों की प्रॉब्लम्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, उनको सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए. सो यहाँ पे सॉल्व की जगह पे मैंने टैकल लिखा है वर्ड. सो दिस इज़ अ बिट अनकॉमन वर्ड. ओके. टैकल वैसे इतना भी कुछ डिफिकल्ट वर्ड नहीं है, हमने उसको सुना हुआ है, बट वो सॉल्व से अ बिट बेटर वर्ड है. इसको इतना नहीं यूज किया जाता जितना वर्ड सॉल्व यूज किया जाता है. ओके. इंस्टेड ऑफ, बजाय की किस चीज के? ओनली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन मेकिंग मनी. ठीक है. कि बजाय की किस चीज के? बेसिकली कि हम सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करें बिजनेस के ऊपर, मेकिंग मनी के ऊपर. ओके. सो ये बेसिकली यही कहना चाह रहे हैं इस पैराग्राफ के अंदर, कि हमने उस चीज़ को रीफ्रेज किया, प्लस हमने अपनी थीसिस स्टेटमेंट दी कि मैं कुछ हद तक एग्री करती हूँ. ओके. सो यहाँ पे आपको क्लियर करना पड़ेगा इंट्रोडक्शन के अंदर कि आप जो है पूरे एसे में क्या लिखने जा रहे हो. अगर आप कम्प्लीटली अग्री भी करते हो या फिर कम्प्लीटली डिसअग्री भी करते हो, इवन दैट इज़ नॉट रॉन्ग, बिकॉज एवरी पर्सन हैज़ इट्स ओन ओपिनियन. ओके. सो यू कैन गो विद एनी ऑफ द ओपिनियन, बट यू हैव टू बी अ बिट क्लियर इन द इंट्रोडक्शन, प्लस यू हैव टू गिव आर्ग्यूमेंट्स टू योर आंसर. ओके. सो आप जो भी बोलो उस आंसर को आप सपोर्ट करो, दैट इज़ रियली इम्पॉर्टेंट. ओके. सो अब हम चलते हैं बॉडी पैराग्राफ वन के ऊपर. एक चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है, जब आप इंट्रोडक्शन से बॉडी पैराग्राफ वन की तरफ आ रहे हो या फिर बॉडी पैराग्राफ वन से टू की तरफ जा रहे हो, बीच में एक लाइन को आपको स्किप करना है. ठीक है. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये सिग्निफाई करता है कि आप अपने अगले पैराग्राफ को शुरू करने जा रहे हो. ठीक है. अब मैं इस पैराग्राफ के अंदर अपनी इस आर्ग्यूमेंट को लिखूंगी कि उसकी जो हैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नो डाउट हैं, लेकिन मेकिंग मनी इज़ रियली इम्पॉर्टेंट. यहाँ पे मैं मनी की बात करूँगी और अगले पैराग्राफ के अंदर मैं उसकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की भी बात करूँगी. ठीक है. सो जब आप बॉडी पैराग्राफ वन को शुरू कर रहे हो तो स्टार्टिंग में आपको एक लिंकर यूज़ करना पड़ेगा. ठीक है. चाहे आप बॉडी पैराग्राफ टू को भी स्टार्ट करोगे, तब भी आपको एक लिंकर जो है यूज़ करना पड़ेगा. इसका बेसिकली मतलब होता है दैट यू आर स्टार्टिंग अ पैराग्राफ. ओके. सो यहाँ पे मैं क्या लिख रही हूँ? अनडाउटेडली इस चीज़ में कोई भी शक नहीं है, बिजनेसेस मस्ट मेक मनी इन ऑर्डर टू सर्वाइव इन अ कम्पिटिटिव वर्ल्ड. जो बिजनेसेस होती हैं, जो कॉरपोरेशन होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं, ओके, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है पैसा कमाना इन ऑर्डर टू सर्वाइव, ताकि वो सर्वाइव कर सकें इन अ कम्पिटिटिव वर्ल्ड, एक कम्पिटिटिव दुनिया के अंदर. जैसे कि आजकल जो हमारा वर्ल्ड चल रहा है उसके अंदर कॉम्पिटिशन हम लोगों को बहुत फेस करना पड़ता है, और कोई भी जो बिजनेस है उसके लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि वो इतना पैसा कमाए कि वो खुद के सर्वाइवल के लिए उसको बहुत हो. ठीक है. सो अगर ऐसा होगा कि उसका खुद का सर्वाइवल नहीं हो रहा है, मान लीजिए उसको जितनी अर्निंग हो रही है वो कम है उसकी स्पेंडिंग से, तो फिर वो लॉस में चला जाएगा और एक दिन वो बंद हो जाएगा बिजनेस. ओके. सो इसलिए बोला गया है कि जो बिजनेस है इंपॉर्टेंट है कि उनको जितनी भी मनी मिले वो जो है प्रॉपर होनी चाहिए उनके सर्वाइवल के लिए. ओके. इट सीम्स लॉजिकल दैट द प्रायोरिटी ऑफ एनी कंपनी शुड बी टू कवर इट्स रनिंग कॉस्ट. ओके. सो ये बिल्कुल लॉजिकल है, इसमें कुछ भी गलत बात नहीं है कि कंपनी की प्रायोरिटी जो होनी चाहिए, उसकी जो पहल होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, कि वो अपनी रनिंग कॉस्ट को पूरा करे. ठीक है. कि जितना उसका खर्चा हो रहा है एटलीस्ट उतना तो वो अर्न करे ही करे, और इसमें कोई भी बुराई नहीं है. ठीक है. जैसे कि सो मैं यहाँ पे सचाज करके
बेसिकली एग्जांपल दूंगी कि किस तरह की चीज़ों के साथ उसका खर्चा पूरा होगा, ठीक है, और साथ में मैं अपने आंसर को भी सपोर्ट कर लूंगी, ठीक है। सो सच एज उसमें किस तरह की चीज़ें आती हैं, एम्प्लॉयज़ वेजेस, किसी भी एम्प्लॉय की तनख्वाह जो होती है, जो उसको कमाई होती है वो उनको पे कर पाए, एंड पेमेंट्स फॉर बिल्डिंग्स, जो बिल्डिंग्स की और पेमेंट्स हैं या फिर जो वहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं, यहाँ पे फैसिलिटीज़ की जगह पे वर्ड यूज़ किया गया है यूटिलिटीज़, ओके। सो दिस इज़ एन अनकॉमन वर्ड, सो यू कैन यूज़ एनी ऑफ द वर्ड, फैसिलिटीज़ भी यूज़ कर सकते हो, यूटिलिटीज़ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कि जो बिल्डिंग्स और जो फैसिलिटीज़ उसके अंदर प्रोवाइड की जाती हैं किसी भी बिज़नेस के अंदर, उनकी भी पेमेंट्स को, उसकी कॉस्ट को पूरा करना चाहिए, ठीक है। ऑन द टॉप ऑफ दीज कॉस्ट कंपनीज ऑल्सो नीड टू इन्वेस्ट इन इम्प्रूवमेंट्स एंड इनोवेशंस, ठीक है। इन सब के अलावा और इनफैक्ट इन सब के ऊपर जो कॉस्ट आती है वो ये आती है कि एक कंपनी को वर्क करना पड़ता है, इन्वेस्ट करना पड़ता है इम्प्रूवमेंट्स के ऊपर और इनोवेशंस के ऊपर इन ऑर्डर टू बी सक्सेसफुल, ताकि वो एक सक्सेसफुल कंपनी जो है वो बन पाए। और अगर मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करूं, सो मैं यहाँ पे क्या लिख सकती हूँ, टू इलस्ट्रेट, इसी बात को आगे समझाते हुए, सो दिस इज़ बेसिकली अ लिंकर हियर, ठीक है। ये हम लिंकर्स क्यों यूज़ करते हैं, ताकि हमारे एसे के अंदर कोहेसिव और कोहेरेंस जो है वो बनी रहे, ठीक है। इसी चीज़ को आगे एक्सप्लेन करते हुए, अ कंपनी हु इज़ अनेबल टू पे इट्स बिल्स और मीट द चेंजिंग नीड्स ऑफ कस्टमर्स, एक कंपनी जो कि अनेबल है, जिसमें इतनी काबिलियत नहीं है कि वो अपने बिल्स को पे कर सके, एंड मीट द चेंजिंग नीड्स ऑफ कस्टमर, और जो उनके कस्टमर्स की बदलती हुई डिमांड्स हैं उसको पूरा कर सके, एनी कंसर्न्स अबाउट द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बिकम इररिलेवेंट, तो उन कंपनीज़ के साथ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करना ही बेकार है, ठीक है। इन अदर वर्ड्स, अगर मैं कुछ और वर्ड्स में कहूँ तो, अ कंपनी कैन ओनली मेक अ पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशन टू सोसाइटी इफ़ इट इज़ इन गुड फाइनेंशियल हेल्थ, एक कंपनी सिर्फ तभी एक पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशन सोसाइटी को दे पाती है, तभी वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कर पाती है, जब वो खुद एक अच्छी फाइनेंशियल हेल्थ जी रही हो, ठीक है, यानी कि उसके खुद के खर्चे पूरे हो रहे हों, तभी वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की तरफ ध्यान दे पाएगी, अदरवाइज उनके साथ ये बात करना बिल्कुल ही इररिलेवेंट है, बिल्कुल ही बेमतलब की बात है, अगर हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात उन लोगों के साथ करते हैं तो, ठीक है। सो दिस इज़ कि जहाँ पे मैंने अपने डिसअग्री वाला पॉइंट शो किया कि किस चीज़ों में, किन चीज़ों में जो है बेसिकली ये बात आती है कि अगर हम उनके साथ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करेंगे तो वो वहाँ पे कंडीशन होल्ड नहीं करेगी, ठीक है। सो अब हम चलते हैं बॉडी पैराग्राफ 2 के ऊपर। जब भी आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ जाते हो, जैसे मान लीजिए मैंने जो पिछला पैराग्राफ था उसके अंदर मैंने डिसअग्री वाला पॉइंट ऑफ व्यू बताया आपको, और इस पैराग्राफ के अंदर मैं अग्री वाला बताने जा रही हूँ, सो दे आर बेसिकली अपोजिट टू ईच अदर, तो मैं स्टार्टिंग में जो लिंकर यूज़ करूँगी वो होगा हाउएवर, ठीक है, जिसका मतलब है कि इसके उलट बात होने वाली है इस पैराग्राफ के अंदर। सिमिलरली आप हाउएवर की जगह पे नेवरदलेस भी यूज़ कर सकते हो, नॉनदलेस भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं इसी चीज़ को आगे कंटिन्यू करती तो फिर मैं फर्दर मोर लिख सकती थी, मोर ओवर लिख सकती थी, लेकिन क्योंकि अपोजिट पॉइंट है तो मैंने यहाँ पे हाउएवर लिखा, ठीक है। हालांकि और क्या बात है, कॉरपोरेशंस शुड हैव अ ड्यूटी टू फुलफिल सोसाइटल नीड्स इंस्टेड ऑफ सोलली स्ट्राइविंग फॉर मोर एंड मोर मनी, ठीक है, कि जो कॉरपोरेशंस हैं, जो बिजनेसेस हैं, उनकी एक ड्यूटी है कि वो सोशल नीड्स को पूरा कर सके, ठीक है, सोशल नीड्स को साथ साथ फुलफिल कर सके, इंस्टेड ऑफ बजाय की किस चीज़ के, कि वो सोलली, मतलब सोलली का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, कि वो इस कोशिश में रहें कि वो पैसा ही बनाते जाएं, ठीक है। स्ट्राइविंग का मतलब होता है कोशिश करना, ओके। सो जो भी कॉरपोरेशंस हैं उनकी
सोसाइटल नीड्स होती हैं, बेसिकली सोसाइटी की तरफ कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ठीक है, और वो सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने के ऊपर फोकस नहीं कर सकते, ठीक है. बेसिकली सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मीन टैकलिंग द ग्लोबल चैलेंजेस. अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के अंदर आता क्या है बेसिकली, वो ये आता है कि हम ग्लोबल चैलेंजेस को टैकल कैसे कर रहे हैं, हैंडल कैसे कर रहे हैं. द मोस्ट प्रेसिंग इशू इंक्लूड क्लाइमेट चेंज, पॉवर्टी, इनइक्विटी एंड रिसोर्सेज और वाटर स्कार्सिटी. और सबसे ज़्यादा जो प्रेसिंग इशू हैं, यानी कि जो सबसे ज़्यादा हाइलाइटेड इशू हैं, उनमें क्या क्या इशूज़ आते हैं. एक तो आता है क्लाइमेट चेंज, दूसरा आता है पॉवर्टी यानी कि गरीबी, इनइक्विटी एंड रिसोर्सेज और वाटर स्कैरिसिटी. और कहीं ना कहीं वो सारे के सारे रिसोर्सेज को और बहुत सारे पानी को जो है ओवर एक्सप्लॉयट करते हैं, तो उसकी कमी आ रही है. तो इस तरह के इश्यूज़ के ऊपर ध्यान देना भी ज़रूरी होता है, ठीक है. सो यहाँ पे मैं एक एग्जांपल ले रही हूँ, टेक यूनिलीवर. ओके, सो यहाँ पे आप टेक एग्जांपल भी लिख सकते हो, टेक एग्जांपल ऑफ यूनिलीवर, ठीक है. यूनिलीवर एक कंपनी है, एक फार्मास्यूटिकल मल्टीनेशनल कंपनी है. एज एन एग्जांपल, दिस हाई प्रोफाइल ऑर्गेनाइजेशन हैज़ हैड अ प्रोफाउंड रिकॉर्ड ऑफ गिविंग मेडिकल और अदर फाइनेंशियल एड टू मोस्ट डिप्राइव्ड पीपल ऑफ द डेवलपिंग कंट्रीज. सो इन लोगों का एक ऑर्गेनाइजेशन, ये जो है हाई प्रोफाइल ऑर्गेनाइजेशन है, इन लोगों का एक रिकॉर्ड है कि ये मेडिकल और फाइनेंशियल एड देते हैं उन लोगों को जो कि बहुत ज़्यादा डिप्राइव्ड हैं, यानी कि जिनके पास इतना पैसा नहीं है या इतनी मेडिकल एड नहीं है. और किन कंट्रीज़ के अंदर देते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर देते हैं. एज अ रिज़ल्ट ऑफ दीज होलिस्टिक एंड इंटेंसिव सोशल मेजर्स दे आर बिकमिंग इंक्रीजिंगली सक्सेसफुल इन मैनेजिंग. ओके, सो इस तरह की होलिस्टिक होता है ओवरऑल, ठीक है, और इंटेंसिव सोशल मेजर्स की वजह से ये जो कंपनी है ये एक इंक्रीजिंगली सक्सेसफुल कंपनी बन रही है, ठीक है. किस तरीके से सक्सेसफुल कंपनी बन रही है, इन मैनेजिंग एंड सॉल्विंग पॉवर्टी एंड हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स, कि वो मैनेज करके चल रही है और सॉल्व कर रही है लोगों के अंदर गरीबी को, प्लस जो उनको हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उनको भी ये मैनेज और सॉल्व करके चल रही है, ठीक है, इन रिस्पेक्टिव इम्पॉवरिश्ड नेबरहुड्स, ठीक है. और किन देशों के अंदर कर रही हैं, जहाँ पे इम्पॉवरिश्ड नेबरहुड्स हैं. ओके, सो यहाँ पे हमने हमारा अग्री वाला पॉइंट ऑफ व्यू लिख दिया कि क्यों सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं इम्पॉर्टेंट और किस तरह की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है. अब हम चलते हैं हमारे कंक्लूजन की तरफ. जो हमारा कंक्लूजन होता है उसके अंदर हमने कुछ भी नया नहीं लिखना होता, जो हम पहले मेंशन करके आए हैं उसी चीज़ को हम समराइज़ करके इकट्ठा करके कंक्लूजन के अंदर लिख देते हैं, ठीक है. सो यहाँ पे जो लिंकर हम यूज़ करते हैं, यहाँ पे ये यूज़ किया गया है टू सम अप. आप यहाँ पे टू कंक्लूड, कंक्लूसिवली, टू रिकैपिचुलेट भी लिख सकते हो और या फिर इन समरी भी लिख सकते हो, ठीक है. सो आगे क्या लिखा गया है, वाइल सक्सेसफुल एंड प्रॉफिटेबल बिजनेसेस आर फंडामेंटली इम्पॉर्टेंट टू बूस्ट इकोनॉमी, ठीक है. हालांकि जो सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल बिजनेसेस होते हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं ताकि हमारी इकोनॉमी के अंदर बूस्ट हो, बाय जनरेटिंग रेवेन्यूज थ्रू अर्निंग मोर प्रॉफिट. सोशल एंड इन्वायरमेंटल इशूज शुड ऑल्सो भी इंक्लूडेड इन टू देयर प्रायोरिटी लिस्ट ऑफ कोर प्लान्स. लेकिन जो सोशल और इकोनॉमिकल इशूज़ होते हैं उनको भी हमें इंक्लूड करना चाहिए. किस चीज़ के अंदर इंक्लूड करना चाहिए, प्रायोरिटी लिस्ट के अंदर ऑफ कोर प्लान्स. जो एक बिजनेस कंपनी, जो एक मल्टीनेशनल कंपनी प्लान्स बनाती हैं उनके अंदर हमें एज अ प्रायोरिटी भी चूज़ करना चाहिए, ठीक है. किस चीज़ को, सोशल और इन्वायरमेंटल इशूज़ को लेके जो भी हमारे सामने प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है. Okay students, so this is end of our today's lesson. I will see you in the next lesson. Till then, stay tuned to our channel and if you liked our video, please press like button too. Thank you so much.